मुंबई का पुलिस कमिश्नर था उसके बाद 2014-19 उत्तर प्रदेश बागपत में एमपी केंद्र में मंत्री अभी पूरा अक्रॉस द कंट्री इज डूइंग प्रचार फॉर अवर कैंडिडेट मेरा सीनियर सत्यपाल सिंह जी हमारा शरद कुमार जी साउथ का सुप्रीम स्टार तमिल में तेलुगु में कनाडा में हिंदी में

आज मेरा भाषण हिंदी में सेकेंड भाषण सेकेंड डे थोड़ा सा बचे करना पड़ेगा मेरा मित्रों आपका मालूम है 1952 हमारा नेशन में फर्स्ट पार्लियामेंट इलेक्शन में कांग्रेस का भाषण गरीब हटाओ सेकेंड इलेक्शन में कांग्रेस का भाषण गरीब हटाओ पूरा इलेक्शन में कांग्रेस का एक ही भाषण गरीबी हटाओ गरबी हटाओ गर्भी हटाओ 2014 मई 30 नरेंद्र मोदी जी का फर्स्ट डे का ऑफिस प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस फर्स्ट डे में हमारा देश अठारह हजार विलेज में पावर नहीं है 18,000 विलेजेस में पावर नहीं है 11 करोड़ घर में टॉयलेट नहीं है 2014 मई 30 का परिस्थिति 52 करोड़

கடந்த பத்தாண்டுகளில் தான் முதல் முறையாக வறுமையை ஒழிப்பதற்கான நடவடிக்கையை நம்முடைய பாரத பிரதமர் நரேந்திர மோடி அவர்கள் எடுத்திருக்கிறார் பதினெட்டாயிரம் கிராமத்துல மோடி அவர்கள் ஆட்சிக்கு வந்த பொழுது அடிப்படையான மின்சாரம் இல்லை பதினோரு கோடி வீடுல கழிப்பறை வசதி இல்லை ஐம்பத்தி இரண்டு கோடி மக்கள் கையிலே ஒரு சாதாரணமான வங்கி கணக்கு இல்லை அமரா கவர்னன்ஸ் மே ஆப்கா பத்தாக 11 करोड़ घर में टॉयलेट हैज एंटर 18000 विलेज पूरा इंडिया में अभी पूरा विलेज में इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया 52 करोड़ हाथ में पहले बार बैंक अकाउंट अभी एक बैंक अकाउंट आपका आधार पूरा लिंक हो गया सो एक वर्ष में हमारा देश में आठ लाख करोड़ एट लाख करोड़ रुपए इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर इट इज हैपनिंग मिडिलमैन नहीं है करप्शन नहीं है एट लाख करोड़ अभी हमारा देश में एक वर्ष में आपका अकाउंट में ट्रांसफर हो रहा है ये इलेक्शन में एक बार आप चिंतन देना पड़ेगा दस साल होने के बाद मोदी जी का स्टेज में पूरा इधर लीडर्स है हमारा रिक्वेस्ट आपका ये तीसरी बार एक और बार हमारा मोदी जी का आप वोट देना पड़ेगा दस साल में काम किया काम बाकी है पांच साल का काम बहुत है। 2024 का 29 का काम बहुत काम काम बहुत बहुत है 2024 29 मोदी जी बोला हमारा मैनिफेस्टो रिलीज समय में मोदी जी बोला दस साल में चार करोड़ आदमी का पहले टाइम में घर बना दिया पीएम आवास योजना का चार करोड़ फैमिली का पहले समय में घर बना दिया मोदी जी का प्रॉमिस नेक्स्ट पांच साल में तीन करोड़ आदमी का मोदी जी का आवास योजना का बनेंगे। so अभी काम बाकी है सो फिफ्टी थ्री कांग्रेस रूल में कोई काम डन एनी थिंग अभी कांग्रेस का सेम भाषण सेम मैनिफेस्टो सेम गरीबी हटाओ का भाषण कांग्रेस दे रहा सो so अभी तक चार फेस इलेक्शन में 380 लोकसभा सीट्स में इलेक्शन हो चुका है 380 सीट्स में हो चुका है, पूरा तमिलनाडु 39 सीट्स में इलेक्शन हो चुका है केरला 26 में इलेक्शन हो चुका है कर्नाटका 28 सीट्स में इलेक्शन हो चुका है तेलंगाना 17 सीट्स में इलेक्शन हो चुका है आंध्र प्रदेश में पूरा सीट्स में इलेक्शन हो चुका है आपका पूरा मालूम है 380 सीट्स में अभी बीजेपी पार्टी एस क्रॉस 273 हाफ ए हाफ ए मार क्रॉस हो गया अभी 163 सीट्स बाकी है महाराष्ट्र में मुंबई आसपास में थोड़ा सा सीट्स बाकी है दिल्ली बाकी है यूपी में बाकी है उड़ीसा बाकी है नॉर्थ ईस्ट बाकी है हमारा को पता है मोदी जी का विश्वास मोदी जी का रिक्वेस्ट बीजेपी का 370 सीट्स एनडीए का 400 सीट्स 400 सीट्स क्या चाहिए वही वही तो वी नीड 400 सीट्स वी नीड 400 सीट्स बिकॉज़ वी नीड टू अचीव प्रोग्रेस मोर इट इज इंपॉर्टेंट ईस्ट का वेस्ट का नॉर्थ का साउथ का सेंट्रल का पूरा देश में पूरा प्रदेश में मोदी जी का बीजेपी का एनडीए का अभी हमारा जनता वोट देना पड़ेगा कारण हमारा का पूरा देश का हो गया साउथ में तमिलनाडु में हमारा का एक ही एमपी नहीं है सर एक ही एमपी नहीं है जी, जी। लास्ट पांच साल में एक ही एमपी नहीं है तमिलनाडु का मोदी जी टेन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड करोड़ दे दिया टेन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड करोड़ एक स्टेट में थर्टी नाइन का थर्टी नाइन लोकसभा कॉन्स्टिट्युएंसी है एक एम नहीं है तो मोदी जी पूरा देश में भारत देख लिया मुंबई का क्या चाहिए इधर दे दिया तमिलनाडु का क्या चाहिए दे दिया नॉर्थ ईस्ट का क्या चाहिए दे दिया कश्मीर का क्या चाहिए दे दिया सो so, मेरा मेरा रिक्वेस्ट आपका जी इधर मुंबई बहुत इंपॉर्टेंट शेयर है हमारा काम है मुंबई में सिक्स 6 है अभी हमारा कमिश्नर साहब इधर बैठा है सो so, मुंबई का मेरा मन में दो चाहिए आपका

உங்களிடம் அன்பார்ந்த ஒரு வேண்டுகோளை வைக்கின்றேன் மும்பையை பொறுத்தவரை ஆறுக்கு ஆறு இடத்திலும் கூட நம்முடைய தமிழ் சொந்தங்கள் நீங்கள் எல்லாம் ஒரே இடத்திலே ஒன்றாக வேண்டும் மும்பையை பொறுத்தவரை தமிழ் சொந்தங்கள் கடுமையான உழைப்பால் உயர்ந்தவர்கள் இங்கே இருக்கின்றேன் கடந்த நூத்தி இருபது ஆண்டுகளாக மும்பையிலே வேறு வேறு காலகட்டத்திலே குடியேறிய தமிழ் சொந்தங்கள் இருக்கிறேன் நீங்கள் ஒரே இடத்துல நின்று மோடி அவர்களுக்கு நம்முடைய கூட்டணி கட்சி சிவசேனா மூன்றிடத்தில் இடத்தில்

विलंब से नम बहुरो सिंबल का आप ये बार वोट करो जी हमारा देश का बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन है हमारा परिवार का बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन है हमारा फ्यूचर का बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन ऑपोजिट अलायंस में बहुत ज्यादा प्राइम मिनिस्टर अम्बिशन है बट प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट नहीं है पूरा आदमी का अम्बिशन बहुत ज्यादा है एम स्टालिन जी का अम्बिशन ज्यादा है ममता बनर्जी का अम्बिशन है अरविंद केजरीवाल जी का अम्बिशन है पूरा आदमी का अम्बिशन है बट प्राइम मिनिस्टर का क्वालिटी किसके पास नहीं है जी? प्राइम मिनिस्टर का क्वालिटी किसके पास नहीं है अब हमारा देश में एक ही आदमी का वो क्वालिटी है दस साल हमारा का, का काम किया पांच साल बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन है पांच साल का एक अच्छा परिमाण हो सकता अच्छा आर्थिक परिस्थिति हो सकता मैं आपका रिक्वेस्ट कर रहा हूँ प्लीज वोट फॉर मोदी जी प्लीज वोट फॉर हियर अवर शिवसेना कैंडिडेट राहुल चवेला जी एंड प्लीज वोट फॉर अवर बीजेपी कैंडिडेट अक्रॉस मुंबई विद दिस आई प्ले माय कॉम्प्लीमेंट्स टू कैप्टन कैप्टन बहुत इंपॉर्टेंट आदमी है तमिलनाडु में, ये में, में ये है। एक आदमी तमिलनाडु में आउटसाइड एम एक ही हमारा कैप्टन तमिल <laughs> कैप्टन तमिल महाराष्ट्र में तमिल का

उसेंड पीपल पांच लाख का मोदी जी का इंश्योरेंस कैप्टन जी का ऑफिस में रजिस्ट्रेशन हो गया बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ कैप्टन जी का काम बहुत अच्छा है मोदी जी का काम बहुत अच्छा है

எங்களுக்கெல்லாம் நீங்கள் பெருமை தேடி கொடுத்திருக்கின்ற நீங்கள் வந்து தமிழன் என்று சொன்னால் உங்களுடைய உழைப்பு எங்களுக்கும் ஒரு பெரிய பெருமை உங்களுக்கும் நன்றி சொல்லி என்னுடைய உரையை முடித்துக் கொள்கின்றேன் நன்றி வணக்கம் பாரத் மாதா கீச்சர் மேலும் இது போன்ற வீடியோக்களை காண தேசியவாத நியூஸ் யூடியூப் சேனலை சப்ஸ்கிரைப் செய்யுங்கள்